हेलो स्टूडेंट्स, अब ट्रिग्नोमेट्री के ये लेक्चर के अंदर नेक्स्ट टॉपिक हम स्टार्ट कर रहे हैं, दैट इज ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स. नाउ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स, एज वी नो, इफ सम ऑफ टू एंगल्स इज 90 डिग्री, देन वी कैन से दैट दिस एंगल्स आर कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स. सपोज 60 डिग्री एंड 30 डिग्री, 60 + 30, 90 डिग्री, इट मीन्स 60 and 30, दिस आर द कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स. So like that, based on concept of complementary angle, we can here convert the trigonometric ratios into one form to the another form. Yani ki there are pair of sine cos, tan cot and sec cosec. So first of all, sine 90 minus theta, that will be equals to cos theta. And cos 90 minus theta, that will be equals to sine theta. Like this, we can convert sine into cos or cos into sine. The thing is that sine 90 minus theta, 90 minus theta, this is representing the complementary angle. And that will be equals to cos theta. Little bit confusion. How can we say that sine 90 minus theta will be cos theta or cos 90 minus theta will be sine theta? How exactly? On which basis? Then, of course, we have a proof for the same. As I told in the first lecture, everything is based on trigonometric ratios. So, concept of ratios must be clear here. So, B is 90 degree. Okay, right angle triangle ABC is there. Now, I am assuming A as a theta. A ko main theta assume kar raha hu. तो बी 90 है, तो पहले यानी कि फर्स्ट लेक्चर में हमने देखा था कि ए प्लस सी कितना होता है 90 डिग्री, जिसमें से ए हमने थीटा अज्यूम किया है, तो सी हमारा क्या हो जाएगा, 90 माइनस थीटा हो जाएगा. दिस सी इज 90 माइनस थीटा. नाउ आई एम गोइंग टू फाइंड ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो साइन एंड कॉस विथ रिस्पेक्ट टू बोथ ऑफ दिस एंगल्स, थीटा एंड 90 माइनस थीटा. सो let us have sine theta first, then sine theta is opposite upon hypotenuse, with respect to theta BC is opposite and AC is hypotenuse, so sine theta will be BC upon AC. Let us have cos theta, then cos theta, cos will be adjacent upon hypo, so with respect to theta, adjacent is AB and hypotenuse is AC. Okay, now I am going to find sine 90 minus theta from here. Sine 90 minus theta. Sine 90 minus theta. So sine again opposite upon hypotenuse. So with respect to 90 minus theta, opposite is AB. Hypotenuse is AC. So AB upon AC. Then cos 90 minus theta. Then cos will be adjacent upon hypo. So with respect to 90 minus theta, adjacent is BC. Hypotenuse is AC. So this will be BC upon AC. So here you can observe that sine 90 minus theta is equals to cos theta. Both are equal to AB upon AC. So sine 90 minus theta equals to cos theta equals to AB upon AC for this triangle. And like same way, cos 90 minus theta is equals to sine theta, BC upon AC. Dono equal hai, aap dekh sakte ho, BC upon AC, BC upon AC. So cos 90 minus theta equals to sine theta, that is BC upon AC. Is wajah se हमारा साइन 90 माइनस थीटा इक्वल्स टू कॉस थीटा और कॉस 90 माइनस थीटा इक्वल्स टू क्या होता है, साइन थीटा होता है. और इस तरीके से हम बाकी के सारे रिलेशन जो है वो डिराइव कर सकते हैं. साइन कॉस का पैर है, वैसे ही टेन 90 माइनस थीटा विल बी इक्वल्स टू कॉट थीटा एंड कॉट 90 माइनस थीटा विल बी इक्वल्स टू टेन थीटा. सेम वे सेकेंड कॉसेक का पैर है, तो सेक 90 minus theta will be equals to cosec theta and cosec
90 माइनस थीटा विल बी इक्वल्स टू सेक थीटा। सेम इसी तरीके से आप ये सारे डिराइव कर सकते हो, टेन थीटा और कॉट थीटा ढूंढो, टेन 90 माइनस थीटा कॉट 90 माइनस थीटा ढूंढो, वैल्यूज देखो उस हिसाब से आप कंपेयर कर सकते हो, वही चीज सेक और कॉसेक के साथ। एक का डेरिवेशन किया, इस तरीके से आप बाकी के सारे कर सकते हो। अब इसका यूज हम आगे क्वेश्चंस में करेंगे, कैसे? तो फॉर एग्जांपल सपोज मान लो कि भाई हमें ऐसा दिया है कि साइन 90 माइनस 72, तो साइन 90 माइनस 72 दैट विल बी कॉस 72, साइन 90 माइनस थीटा इक्वल्स टू कॉस थीटा, तो साइन 90 माइनस थीटा की जगह पे 72 है, तो साइन 90 माइनस 72 दैट विल बी कॉस 72। अब हमें ये कन्वर्ट करना है, ये पता कहाँ से चले साइन को कॉस में या कॉस को साइन में या टेन या कॉट या जो भी है, ठीक है? तो ये कन्वर्ट करना कैसे है वो हमें पता चलेगा क्वेश्चन पे से, क्वेश्चन में क्या सिचुएशन दिए है उसके ऊपर ये सारी डिपेंडेंसी रहती है, ठीक है? तो क्वेश्चन सॉल्व करते जाएंगे ऐसे ऐसे आपको पता चलता जाएगा, ठीक है? तो पहले ये चीज़ें जो भी आपको लिखना है इसमें पूरा लेक्चर पॉज करके अच्छे से लिख लीजिए, देन आफ्टर वी विल प्रोसीड विद द एक्सरसाइज 8.3 क्वेश्चन 1। लेक्चर पॉज करके लिखना है, मैं रब कर लूंगा अभी। ओके, देन एक्सरसाइज 8.3 क्वेश्चन 1, फर्स्ट वन, साइन 18 अपॉन कॉस 72, क्वेश्चन 1 है, इवेल्युएट। इसको हमें क्या करना है, इवेल्युएट करना है। तो देखो साइन 18 है और कॉस 72 है, अब इसमें से न्यूमरेटर या डिनोमिनेटर दोनों में से किसी एक को हम क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं। देखो कैसे, जैसे कि साइन 18 है उसको मैं 90 माइनस 72 लिख सकता हूँ, 90 माइनस 72 क्या होगा, 18 होगा, 90 में से 72 जाएगा तो 18 होगा, तो 18 को मैंने क्या लिखा, 90 माइनस 72। नाउ एज वी नो, अभी हमने देखा था कि साइन 90 माइनस थीटा विल बी कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा कॉस 72, नीचे ऑलरेडी कॉस 72 है तो ये कट हो जाएंगे तो हमारा बचेगा 1। तो ये क्वेश्चन में ही कॉम्बिनेशंस आपको 90 के दिए होंगे कि जिससे आप क्या कर सको, इजीली कन्वर्जन भी कर सको और सॉल्व या इवेल्युएट जो भी करना है वो कर सको। देन सेकेंड वन देखो, बिल्कुल एस के जैसा, 1026 अपॉन कॉट 64, तो इसमें भी वही लॉजिक जाएगा, आप डिनोमिनेटर को भी कन्वर्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। जैसे इसमें हम करें 1026 को ऐसे ही रखते हैं, 64 को मैं लिख सकता हूँ 90 माइनस 26, अब कॉट 90 माइनस थीटा दैट इज 10 थीटा, तो कॉट 90 माइनस 26 दैट इज 1026 कट हो जाएगा, 1 बचेगा। ओके, देन आफ्टर थर्ड वन, दैट इज कॉस 48 माइनस साइन 42, कॉस 48 माइनस साइन 42, दोनों में से किसी एक को कन्वर्ट करना है हमें, ठीक है? आप देख सकते हो 48 प्लस 42 90 होता है, किसी एक को कन्वर्ट करें, सपोज इसको करते हैं या साइन को हमने इस समय किया था तो कॉस को कन्वर्ट करते हैं, कॉन्सेप्ट तो वही है। कॉस 48 को मैं लिख सकता हूँ 90 माइनस 42, कॉम्बिनेशन दिए ही है, अब कॉस 90 माइनस थीटा डेट इज साइन थीटा, सो साइन 42 माइनस साइन 42, तो 42 साइन 42 माइनस साइन 42 हो जाएगा 0। देन फोर्थ वन, कॉसेक 31
माइनस sec 59. तो cos और sec का कॉम्बिनेशन होता ही है, हमें मालूम ही है, दोनों में से किसी एक को कन्वर्ट कर सकते हैं. सपोज ऐसे करते हैं, ये cos sec 31 एज इट इज माइनस 59 को हम लिख सकते हैं 90 माइनस 31. अब 90 माइनस थीटा, sec 90 माइनस थीटा दैट इज cos sec थीटा यानी कि 31, cos sec 31 माइनस cos sec 31 दैट विल बी 0. तो ये हुआ हमारा क्वेश्चन 1 जो कि था इवेल्युएट. फटाफट ये आप लिख लीजिए पूरा लेक्चर पॉज करके, फिर हम आगे देखते हैं. ओके देन क्वेश्चन 1 हुआ. आफ्टर दैट वी हैव क्वेश्चन 2. मैं यहाँ पे सारे सम्स करवा ही रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि कॉन्सेप्ट समझना तो हमारे लिए जरूरी है ही. क्वेश्चन 2, फर्स्ट वन, शो दैट टेन 48 इंटू 1023 इंटू 1042 इंटू 1067 इज इक्वल्स टू 1. इसके इज इक्वल्स टू 1 हमें शो करना है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल कंसिडर LHS, लेफ्ट हैंड साइड. सो 1048 into 1023 into 1042 into 1067. ओके, इसके इज इक्वल्स टू हमें 1 यहाँ पे प्रूव करना है. अब अगर आपको याद हो तो फर्स्ट लेक्चर में हमने ये चीज डिराइव किया था कि tan थीटा into cot थीटा क्या होता है, 1 होता है, क्योंकि tan और cot एक दूसरे के रेसिप्रोकल है. tan थीटा इक्वल्स टू 1 अपॉन cot थीटा. कॉट को यहां भेज दो तो टेन इंटू कॉट दैट इज इक्वल्स टू क्या होगा, 1. तो पर दोनों थीटा यानी कि एंगल्स कैसे होने चाहिए, सेम होने चाहिए, तो आप टेन इंटू कॉट क्या कर सकते हो, 1 कंसिडर कर सकते हो. तो इसमें 4 टेन है, उसमें से 2 को हम कॉट में कन्वर्ट करेंगे. अब कौन से 2 कैसे पता चले, तो जिनके कॉम्बिनेशन 90-90 वाले हो रहे हैं ना, उनमें से एक को कन्वर्ट करने का, जैसे कि 48 प्लस 42 90 होता है, तो इन दोनों में से किसी एक को कन्वर्ट करो. सेम वे 23 एंड 67, इनका भी एडिशन 90 होता है, तो इन दोनों में से किसी एक को कन्वर्ट करो, तो हमारा काम हो जाएगा. तो वही लॉजिक हम यहाँ यूज करने वाले हैं, लास्ट के दोनों को कन्वर्ट कर रहे हैं. तो देखो, फर्स्ट दोनों एज इट इज, आप फर्स्ट दोनों को भी कर ही सकते हो. ओके, दिस डॉट शोज द मल्टीप्लीकेशन. तो 1048 इंटू 1023 इंटू इस 42 को मैं लिख सकता हूं 90 माइनस 48, एंड 67 को मैं लिख सकता हूं 90 माइनस 23. यहीं से पता चल जाता है, ठीक है. तो 1048 इंटू 1023 इंटू 1090 माइनस थीटा दैट इज कॉट थीटा, 1090 माइनस थीटा दैट इज कॉट थीटा. cot 23 कॉम्बिनेशन हो गए, 1048 इंटू cot 48 सब मल्टीप्लीकेशन में ही है, तो 1048 इंटू cot 48 1, 1023 इंटू cot 23 दैट इज ऑल्सो 1, 1 इंटू 1 1. ओके, तो ये हमारा प्रूव हो गया, दैट इज इक्वल्स टू RHS. ओके, तो इस तरीके से इजीली हम ये चीज प्रूव कर सकते हैं. ये हुआ फर्स्ट. जैसे मैंने कहा कि हम सारे सम्स करेंगे ताकि पता भी चले और कॉन्सेप्ट क्लियर हो, तो मैं सेकेंड करवाऊंगा, पर पहले फटाफट ये आप लिख लीजिए. ओके, नाउ प्रोसीडिंग विद द सेकेंड वन.
cos 38 into cos 52. Minus sine 38 into sine 52 is equals to 0. हमें प्रूव करना है. अब यहां पर भी किसको कन्वर्ट करेंगे ना, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है. LHS हम लिख देते हैं तो प्रूव क्या करना हो उसके ऊपर डिपेंडेंसी रहती है कि हमें क्या या कौन सा रेशियो जो है वो कन्वर्ट करना चाहिए. तो देखो प्रूव हमें ऐसा करना है कि दिस इज इक्वल्स टू जीरो. जीरो कब होगा कि जब माइनस साइन के दोनों तरफ सेम चीजें होगी. टू माइनस टू जीरो होता है, तो वैसे दोनों तरफ सेम चीजें होंगी तो उनका सब्ट्रैक्शन जीरो होगा. मतलब दोनों तरफ हमारे पास क्या होना चाहिए, सेम चीज होना चाहिए या सेम काइंड ऑफ फंक्शन होना चाहिए. अब तो उसके हिसाब से हम देखने जाए तो हमें क्या कन्वर्ट करना चाहिए, तो वो बहुत मैटर करता है. तो इसमें थोड़ा आपको दीर्घ दृष्टि बरकरार रखना होगा. क्या उच्च विचार या दूर विचार आपको करना है कि जैसे कि ये 52 वाले को मैं कन्वर्ट करूं, cos 52 वाले को, तो वो होगा sin 38 में कन्वर्ट. ठीक है, 52 और 38 का ही कॉम्बिनेशन 90, तो ये कन्वर्ट होगा sin 38 में. तो यहाँ क्या आएगा, cos 38 into sin 38 आएगा अगर कन्वर्ट किया तो. उसी तरीके से यहाँ देखें तो sin 38 है, तो sin 52 को हम कन्वर्ट करें तो वो cos 38 में कन्वर्ट हो जाएगा. तो दोनों जगह अपनी सेम चीज आ जाएगी, cos 38 into sin 38, sin 38 into cos 38, तो उनका सब्ट्रैक्शन जीरो हो जाएगा और अपना काम हो जाएगा. तो ये सोचना पड़े दीर्घ दृष्टि. तो करते हैं दोनों को कन्वर्ट, अपने कहा प्रॉब्लम है ही. तो cos 38 इस 52 को हम लिख सकते हैं 90 माइनस 38 sin 38, एंड sin 52 को हम लिख सकते हैं 90 माइनस 38 अगेन. देन दिस विल बी cos 38 इंटू cos 90 माइनस थीटा, दैट इज sin थीटा, माइनस sin 38 sin 90 माइनस थीटा, दैट इज cos थीटा, यानी कि 38. cos 38 sin 38 इंटू sin, माइनस sin 38 इंटू cos 38, अल्टीमेटली हो जाएगा जीरो. दैट इज RHS, व्हाट वी वांट टू प्रूव. तो ये हुआ हमारा क्वेश्चन टू. देन आफ्टर वी विल प्रोसीड विद क्वेश्चन थ्री. लेक्चर पॉज करके लिख लो ये. ओके, देन क्वेश्चन थ्री, बड़ा ही मजेदार क्वेश्चन, लॉजिकल क्वेश्चन पूछा जाए वैसा क्वेश्चन. इफ टेन टू ए इज इक्वल्स टू कॉट ए माइनस 18, टेन टू ए इज इक्वल्स टू कॉट ए माइनस 18, वेर टू ए इज एन एक्यूट एंगल, वो पूरा एक्यूट एंगल है, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ ए. हमें ए का वैल्यू यहां ढूंढना है. अब देखो इसमें क्या करो, पहले तो इन दोनों में से किसी एक को कन्वर्ट करो. अब इसमें थोड़ा सोचना है, टेन टू ए जो है उसको मैं कॉट 90 माइनस टू ए लिख सकता हूं, उल्टा यूज किया. ठीक है, हल अब तक हमने क्या यूज किया था, कॉट 90 माइनस थीटा टेन थीटा होता है, अब उल्टा यूज किया, टेन थीटा इक्वल्स टू कॉट 90 माइनस थीटा. ठीक है, उल्टा क्यों, क्योंकि यहां पे इस साइड भी कॉट है, कॉट ए माइनस 18. अब कॉट 90 माइनस टू ए इज इक्वल्स टू कॉट ए माइनस 18 आ रहा है. ये दोनों चीजें इक्वल तब भी हो सकती है, दोनों फंक्शन कॉट ही है हमारे, ठीक है, और इक्वल है, तो ये इक्वल तब भी हो सकते हैं कि जब दोनों एंगल्स इक्वल हो. सो देयरफॉर वी कैन कंपेयर द एंगल्स, 90 माइनस टू ए इक्वल्स टू ए माइनस 18. याद रखना, मेहरबानी करके यहां ट्रिग्नोमेट्री का खून मत करना कि कॉट कॉट कट हो गया, ये नहीं हो सकता, क्योंकि कॉट और ये मल्टीप्लिकेशन में नहीं है. इसलिए मैंने जोर दे के ये कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन किया
कि यहां पे cot 90 माइनस 2a इक्वल्स टू cot a माइनस 18 है, इसका मतलब दोनों ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस इक्वल है, और ये इक्वल तब भी हो सकते हैं कि जब दोनों के एंगल्स इक्वल हो। cot 45 विल बी इक्वल्स टू cot 45 ओनली, ठीक है, cot है तो cot 45 will be equals to cot 45 only, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता कि cot 45 is equals to cot 60, ये हो ही नहीं सकता, कभी साथ अलग अलग एंगल के वैल्यूज इक्वल होंगे ही नहीं। इसी वजह से हमने दोनों के एंगल्स को क्या किया है, कंपेयर किया है, क्योंकि इक्वल दिया है, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि cot cot कट गया, नहीं हो सकता ये चीज। सो अब जैसे 90 प्लस 18 माइनस 18 यहाँ गया, तो a प्लस 2a, सो दिस इज 3a इक्वल्स टू 108, तो a इज इक्वल्स टू 108 बाय 3, यानी कि a इज इक्वल्स टू 3 3 9 एंड 3 6 18, तो a इज इक्वल्स टू 36। देन आफ्टर बिल्कुल बिल्कुल कुछ इसके जैसा ही क्वेश्चन 4 है हमारे पास। जैसे मैंने कहा मैं सारे करवा रहा हूँ, सो फोकस ऑन द कॉन्सेप्ट्स नॉट ऑन द सिलेबस। टेन ए इज इक्वल्स टू कॉट बी, टेन ए इज इक्वल्स टू कॉट बी, देन प्रूव डेट ए प्लस बी इज इक्वल्स टू 90, ए प्लस बी 90 है, प्रूव करना है। बड़ी आसानी से प्रूव कर सकते हैं इसी तरीके से, जैसे टेन ए को मैं लिख सकता हूं cot 90 माइनस ए इक्वल्स टू cot b, तो हम एंगल्स कंपेयर कर सकते हैं, तो 90 माइनस ए इक्वल्स टू b, तो 90 इक्वल्स टू b प्लस ए, माइनस ए को यहां भेज दिया, तो अल्टीमेटली a प्लस b इक्वल्स टू 90, हेंस रूट जो प्रूव करना था वो हो गया अपना, ठीक है। फिर कुछ इसी कॉन्सेप्ट के बेस्ड है क्वेश्चन 5 करवाता हूं। पहले ये आप लेक्चर पॉज करके दोनों लिख लीजिए, फिर हम बोर्ड यूटिलाइज करेंगे। ओके, देन क्वेश्चन 5, क्वेश्चन 5 में हमें क्या दिया है, इफ sec 4a इज इक्वल्स टू cosec a माइनस 20, sec 4a इज इक्वल्स टू cosec a माइनस 20, देन इफ वेयर 4a इज एन एक्यूट एंगल देन फाइंड द वैल्यू ऑफ a, तो a ढूंढना है। सेम वही चीज कि sec और cosec की जोड़ी, तो sec 4a को मैं cosec 90 माइनस 4a लिख सकता हूं, ठीक है। cosec 90 माइनस थीटा sec थीटा होता है, उसका उल्टा sec थीटा को मैं cosec 90 माइनस थीटा लिख सकता हूं। देख मैंने जब कॉन्सेप्ट समझे थे हम तब भी बोला था कि डिपेंड्स ऑन द क्वेश्चन, हमें किसको किस में कन्वर्ट करना पड़े, तो वो चीज है यहाँ पे। और ये राइट हैंड साइड एज इट इज, तो अब जैसे cot में समझा वैसे ही ये दोनों इक्वल तब भी हो सकते हैं कि जब इनके रिस्पेक्टिव एंगल्स इक्वल हो, यानी कि 90 माइनस 4a इक्वल्स टू a माइनस 20, सो 90 प्लस 20 इक्वल्स टू a प्लस 4a, माइनस 20 एंड 4a, सो a प्लस 4a बोले तो 5a इक्वल्स टू 110, a इक्वल्स टू 110 बाय 5, 5 2 10, a इज इक्वल्स टू 22। Then after, question 6 is also there, करेंगे सब कुछ करेंगे। Question 6 में क्या है कि ए बी सी आर द इंटीरियर एंगल्स ऑफ ट्राइंगल ए बी सी, देन शो डेट करके कुछ है। अब ए बी सी इंटीरियर एंगल्स है ट्राइंगल ए बी सी के, तो ए प्लस बी प्लस सी कितना होगा, 180 बाय एंगल सम प्रॉपर्टी एएसपी, तीनों का एडिशन कितना होगा, 180। अब आपको जो प्रूव करना है उसका लेफ्ट हैंड साइड देखो टेक्स्ट बुक में, तो उसमें कुछ बी प्लस सी बाय टू नजर आ रहा है,
तो वैसे कुछ हम लाने की सोचते हैं, तो b प्लस सी लाने के लिए a को उधर भेज देते हैं, तो b प्लस सी इज इक्वल्स टू 180 माइनस a। b प्लस सी बाय टू चाहिए तो सबको 2 से डिवाइड कर दे, तो b प्लस सी बाय टू 180 बाय टू यानी कि 90 और यहाँ a बाय टू, तो ये एक वैल्यू मिला हमें b प्लस सी बाय टू इज इक्वल्स टू 90 माइनस a बाय टू। अब LHS, अब देखो कितना सिंपल हो रहा है, ये साइन b प्लस सी बाय टू इक्वल्स टू हमें cos a बाय टू प्रूव करना है, तो इक्वल्स टू देखो साइन b प्लस सी बाय टू की जगह पे हम 90 माइनस ए बाय टू सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, यहाँ डिराइव किया ही है वही सब्सटीट्यूट किया। अब साइन 90 माइनस थीटा इज cos थीटा, तो साइन 90 माइनस ए बाय टू इज cos ए बाय टू इज RHS, हो गया प्रूफ, बहुत ही सिंपल मजेदार। ओके तो ये हुआ क्वेश्चन 20 सॉरी क्वेश्चन ओनली 6। अब क्वेश्चन 7 मैं यहाँ करवा देता हूँ, इतना सा है, इतने में आ भी जाएगा और ज़्यादा इंतज़ार भी नहीं। एक्सप्रेस साइन 67 प्लस कॉस 75 इन टर्म्स ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज ऑफ एंगल्स बिटवीन 0 to 45, इनको 0 to 45 के एंगल्स के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है। बड़ी आसानी से देखो, साइन 67 को मैं लिख सकता हूँ कॉस 90 माइनस 67, उल्टा जा रहा है जैसे इन सब में इसमें गए वैसे। कॉस 75 को मैं लिख सकता हूँ साइन 90 माइनस 75, ठीक है। दो चीज हो सकती है, या फंक्शन या एंगल, यहाँ हम फंक्शन चेंज कर रहे हैं, ठीक है। 90 साइन 67 को लिखा कॉस 90 माइनस 67, कॉस 75 को लिखा साइन 90 माइनस 75, आगे के सम्स में अलग कर रहे थे वैसे। तो अब देखो हो गया cos 90 माइनस 67, 90 में से 67 जाएगा तो हमारा 23 बचेगा, और sin 90 माइनस 75 तो 90 में से 75 हमारा जाएगा तो 15 बचेगा, तो दैट इज sin 15। तो अब ये एंगल 0 टू 40 क्या था 5, 45 के बीच में आ गए 23 और 15। तो इसमें पहले हमने क्या किया, फंक्शंस को कन्वर्ट किया और फिर एंगल सब्ट्रैक्ट करके रख दिए, तो डिपेंड्स ऑन द सम क्या करना है। तो ये था हमारा पूरा कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का कॉन्सेप्ट और एक्सरसाइज 8.3। अब लास्ट इसमें कॉन्सेप्ट बचता है, दैट इज ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज, जो कि हम नेक्स्ट सेशन में करेंगे। आइडेंटिटीज हम पहले समझेंगे, एक पहला आइडेंटिटी हम एक डिराइव भी कर लेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के कंसेप्ट के थ्रू, ताकि आपको पता चले आइडेंटिटीज कैसे बने हैं, रटने की ज़रूरत नहीं है अपनी क्लास में, तो वो हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद उसके बेसिस पे हम सम्स देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन 5 के बारे में हम सोचेंगे लेक्चर में, जो टाइम होगा उसके हिसाब से करना कि नहीं करना है, लेकिन बाद में उसके लेक्चर्स तो आएंगे ही, ठीक है। तो ये आप लिख लीजिए, डेट विल बी एंड ऑफ द सेशन, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, टेक केयर।